नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र गुप्ता एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल होम्योपैथी एनलाइटन में। आज जो इसका वीडियो मैं बना रहा हूं, ये केस मैंने 30 जनवरी 2016 को रिकॉर्ड किया था, यानी पेशेंट मेरे पास इस दिन आया था। तो ये इसकी लड़की की नई नई शादी हुई थी, यानी ये एक नव विवाहिता महिला का केस है जिसकी शादी के लगभग 2 वर्ष हो गए हैं और इसकी ससुराल वाले होम्योपैथिक इलाज पर विश्वास नहीं करते हैं। ये बचपन से ही समय समय पर मुझसे इलाज करवाती रहती थी। जब ये बहुत छोटी थी, इसकी फैमिली मेरी सोसाइटी में रहती थी, तो वो हमेशा पूरी फैमिली मेरे से इलाज लेती थी और ये भी लेती थी। तो ये लड़की बचपन से ही समय समय पर जब भी ये बीमार पड़ती थी तो मुझसे इलाज करवाती रहती थी। तो अब इसको खांसी की शिकायत है और ये थोड़ी सी चिंतित लग रही है मुझको देखने में, इसकी बातों से, हाव भाव से। तो अब रोगी अपना बताना शुरू करती है। अंकल, मुझको अंकल कहती है क्योंकि बचपन से मेरे सोसाइटी में मेरे साथ ही जैसे एक फैमिली रिलेशन बन जाते हैं माँ बाप के, तो उस हिसाब से अंकल ही कहती है। तो अंकल, मुझे मेरे पति डॉक्टर के पास ले गए थे। उन्होंने डॉक्टर बता दिया कि मुझे चेस्ट में दर्द होता है। वैसे मुझे कभी कभी इधर सीने में, यानी इधर लेफ्ट साइड में दर्द हो जाता है। मुझे सही से नहीं पता है कि दर्द चेस्ट में होता है या कि मेरी ब्रेस्ट में होता है, पर कभी कभी मुझे यहाँ पर दर्द होता रहता है। और जब भी वो दर्द होता है तो आधा घंटे तक तो मेरा बहुत बुरा हाल हो जाता है। तब मुझसे सांस तक नहीं लिया जाता। इसलिए मेरे पति ने डॉक्टर को सब कुछ बता दिया था। तो डॉक्टर ने ईसीजी और इको, एक्सरे, खून टेस्ट, एमआरआई, ब्लड शुगर आदि सभी टेस्ट करवा लिए, पर सभी टेस्ट ठीक आए। ये एक कॉमन सीन होता है जब नई नई पत्नी घर में आती है और ससुराल में पैसा ज़्यादा हो, तो ये बिना मतलब के टेस्ट होते हैं। क्योंकि जब आप डॉक्टर के पास जाते हो और वहाँ अपनी एंग्जाइटी शो करते हो तो वो लोग इसका पूरा फ़ायदा उठाते हैं और उसको ऐसे दिखाते हैं कि जैसे वो पता नहीं कितनी गंभीरता पूर्वक आपकी डायग्नोसिस कर रहे हैं। पर वो सब नाटकबाजी होती है। उनको भी मालूम होता है कि इन सब टेस्ट में कुछ आने वाला नहीं है। इतना तो क्लिनिकल एक्सपीरियंस डॉक्टर्स को होता है, पर वो फिर भी कराते हैं। तो इससे इतना ज़्यादा पैनिक होकर डॉक्टर को बताने की जरूरत नहीं होती। तो जब भी रोगी क्लिनिक से जैसे आते हैं तो कम से कम हम होम्योपैथी ये सब ना करें तो अच्छा है। तो इन टेस्ट्स की रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टर ने कहा कि आपको कोई बड़ी बीमारी नहीं है, केवल एक मामूली सी एलर्जी है। अब यहाँ रोगी आश्चर्य से मेरी तरफ देखती है, जैसे तो उसको डॉक्टर की बातों पर विश्वास नहीं हो रहा है। सत्य जानने की आशा लगाए हुए कि मैं उसको सत्य बता दूं कि क्या वास्तव में उसको केवल एलर्जी है अथवा कोई अन्य बीमारी है। तो ऐसा ही हाव भाव इसके पति और इसने डॉक्टर के सामने दिखाया होगा, तो इसीलिए उसने ये सब टेस्ट किए ताकि साइकोलॉजिकल इसको तसल्ली हो जाए। तो लड़की आगे बताती है, अभी तक उसने मुझको 5 दिनों की दवाई तो खिला दी है। अब मैं उसको कल दोबारा दिखाने गई तो उसने एक गोली और बढ़ा दी है। तो रोगी डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन की पर्ची मुझे दिखा रही है कि देखो उसने ये सब क्या क्या बकवास दे रखा है। अब मरीज को क्या पता ही डॉक्टर ने बकवास लिखा है, कोई मेडिकल डॉक्टर लड़की तो है नहीं। तो पर ये क्योंकि उस डॉक्टर से इतना चिड़ी हुई है इसलिए उसके प्रिस्क्रिप्शन को बकवास बता रही है। उसको डॉक्टर की दवाई पर जरा भी भरोसा नहीं हो रहा है। अभी तक तो मुझे इन दवाइयों से 1% भी फर्क नहीं पड़ा है। इतना बता के वो चुप हो जाते, बड़ी इरिटेट और दुखी लग रही है वो। तो बता के चुप हो जाती है कि अब मैं उसको रिएक्शन दूं, और मतलब कि उसके लिए कुछ पॉजिटिव रिएक्शन दूं कि उसको कोई समस्या नहीं है और वो ठीक जल्दी से हो जाएगी। तो अब मैं उससे पूछता हूँ, खांसी तुमको कब से हो रही है? अंकल, मुझे लगभग खांसी को खिंचते खिंचते 1 महीना तो हो गया है। खिंचते खिंचते माने उसको उम्मीद नहीं थी कि खांसी इतने लंबे समय तक चलेगी, पर ये चल गई है और अब तक तो ये बहुत ज़्यादा हो गई है।
पहले जब डॉक्टर को दिखा रहे थे तो खांसी कभी कभी होती थी, इसलिए ज़्यादा चिंता नहीं थी। और मेरी खांसी की में आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है, इसलिए सभी को, मतलब इसके ससुराल वालों को, सभी को डर है कि कहीं कोई बड़ी बीमारी ना हो गई हो। तो सबको, इसका मतलब तेरे को, ससुराल वालों को तेरी चिंता लग रही है, परंतु तुझे खुद को क्या लग रहा है? तो रोगी बताती है, हाँ अंकल, अब तो मैं खुद भी परेशान हो गई हूँ। परेशान माने क्या? मतलब परेशान का मतलब आपको खुद ही नहीं सोच लेना चाहिए। परेशान माने ये होता है। मैं इससे पूछता हूँ, परेशान माने क्या? कुछ चिंता लग रही है, डर लग रहा है, या कुछ बहुत तंग ज्यादा हो रही हो क्या रहा है? चिंता हो गई अंकल, मैं अच्छी भली ठीक थी, पहले तो मुझको कोई समस्या थी नहीं, अब अचानक से ये क्या हो गया अंकल? तो इसके रूब्रिक बनते हैं वैसे: एस्टोनिस्ड, एंग्जाइटी डार्क इन, एंग्जाइटी प्रेजेंस ऑफ स्ट्रेंजर्स फ्रॉम। अंकल अब तो की खांसी मेरे लिए सर दर्द बन गई है, मुझे अब तो खांसी हो रही है। असलियत में मुझको पहले तो कोई परेशानी थी नहीं, पर घर वालों ने कह करके मेरे मन में एक टेंशन डाल दी है कि इसकी खांसी से इतनी ज़्यादा आवाज़ क्यों आती है, इतनी ज़्यादा आवाज़ क्यों आती है, इतनी आवाज़ क्यों आती है, ये सारा दिन मैं एक ही बात सुनती रहती हूँ, इतनी आवाज़ क्यों आ रही है, इतनी आवाज़ क्यों आ रही है। तो उससे मुझको भी टेंशन होने लगे कि हाँ कोई तो परेशानी होगी। तो इसका मतलब तुम्हें अब डर लगने लगा है? हाँ हाँ हंस कर जवाब देती, जैसे तो वह अपने डर को छुपा रही है। हाँ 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 अंकल, हाँ अब तो मुझको डर लगने लगा है। पहले तो मुझे इसकी कोई चिंता नहीं थी, अब तो डर लग रहा है, क्योंकि 5 दिन की ये दवाई भी खा चुकी, आराम जरा सा नहीं आया। क्योंकि उम्मीद होती है कि एलोपैथिक 5 दिन खाने के बाद तो पेशेंट को कुछ आराम आए, पर इसको नहीं आया, तो थोड़ा सा इसको अब घबराहट सी होने लगी है। उल्टा इस दवाई को खाकर तो मेरी तबीयत और ज़्यादा बिगड़ गई है। इसको हम रूब्रिक बनाते हैं: डिल्यूजन, इंजरी, इज बीइंग इंजर्ड एंड सफर्ड रॉन्ग। तो मेरा मतलब तबीयत बिगड़ने का क्या मतलब हुआ? क्या कहना चाहते हो? तुम्हारी खांसी बढ़ गई है या डर ज़्यादा लग रहा है अब तुम्हें? अब मुझे अंकल यह तो नहीं पता कि खांसी बढ़ गई है या मुझे ऐसे ही लग रहा है। मतलब इसको यही नहीं समझ आ रहा कि दवाई खाने से मेरी खांसी बढ़ी है या डर मुझे बिना मतलब का लग रहा है। इसका मतलब तुम्हारा डर ज़्यादा नहीं बढ़ा है। हाँ, डर ज़्यादा नहीं बढ़ा है। अभी रोगी बहुत स्पष्ट जवाब देती है, मतलब इस दवाई की वजह से डर नहीं बढ़ा है। एक बात तो यह है कि मैं दवाई खाने को तैयार ही नहीं थी, जो भी एलोपैथिक मेडिसिन है। मुझे घर वालों ने ज़बरदस्ती ये दवाई खिलाई है। वो कहने लगे कि होम्योपैथी में तो बहुत समय लग जाएगा। ये हमारी बड़ी कॉमन सी समस्या है कि समाज में ये बड़ी मान्यता है कि होम्योपैथी में बहुत समय लगता है जी। अब कोई मरीज मरने को तैयार होगा तो उसमें बहुत समय बाद कैसे फ़ायदा होगा? वो तो तुरंत ही फ़ायदा चाहिए, और हमारी दवाई देती भी है, लेकिन इलाज पूरा होने में बहुत समय लगता है। वो एलोपैथी में भी होता है। जैसे समझिए आप, बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, थायराइड की प्रॉब्लम है, और पता नहीं कितनी बीमारियां हैं, घुटनों का दर्द है, आरए है, और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनमें लोग पूरी जिंदगी दवाई खाते रहते हैं, उसके बावजूद भी वो सही नहीं होते हैं। अनेकों बीमारियां तो दवाई खाने के बाद भी उनकी बढ़ती रहती हैं, उनके साइड इफेक्ट बढ़ते रहते हैं और बीमारियां भी बढ़ती रहती हैं। पता लगता है कि उनकी डोज बढ़ानी पड़ती है डॉक्टर्स को, या मेडिसिन चेंज करनी पड़ती है। तो इसका मतलब है कि वो ठीक नहीं हो रहे होते हैं, उसको मेंटेन रखने की कोशिश की जा रही होती है दवाई से, लेकिन जो बीमारी है वो अंदर ही अंदर और बढ़ रही होती है। पर उसको कभी भी नहीं कहा जाता कि ये एलोपैथिक लंबा जिंदगी भर खाना पड़ रहा है। पर अगर कोई होम्योपैथिक डॉक्टर ये कह दे भी इस बीमारी के लिए आपको 2 साल या 4 साल इलाज कराना पड़ेगा, फिर आप ठीक हो जाओगे, बिल्कुल धीरे धीरे ठीक होते होते 2-4 साल में आप बिल्कुल परफेक्ट हो जाओगे, कोई दवाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो 2 साल, वो एकदम ऐसे लगता है जैसे सदमा हो गया। फिर उसी बीमारी के लिए एलोपैथिक जिंदगी भर खानी पड़ती है, तो वहाँ लंबा नहीं होता। तो ये क्यों ऐसा है? क्योंकि एलोपैथिक मेडिसिन का असर दिख जाता है तुरंत, चाहे वो ठीक हो या ना हो। होम्योपैथी का असर भी ऐसे ही हमारे पास तो दिखता है तुरंत, पर इलाज जो है वो नेचुरल लॉज के हिसाब से रिकवरी होती है। कुदरत की रिकवरी का अपना तरीका है, अपना नियम है, और होम्योपैथी एक नेचुरल
सिस्टम ऑफ ट्रीटमेंट है ये आपको वैसा बनाती है जैसे कुदरत ने आपके शरीर को बनाया है। तो उसको रीस्टोर करने के लिए नेचर का जो समय लेने का तरीका है, जितना समय लेती है उतना ही लेगी, ज़्यादा नहीं लेती है। तो ये स्लो नहीं होता, इससे दुनिया का फास्टेस्ट पैथी है ये। सिर्फ एक ना समझे के कारण इसके ऊपर एक स्लो का लेबल लगा दिया गया है। तो ये बता रही है कि एक बार तो यह है कि मैं दवाई खाने को तैयार नहीं थी, मुझे घर वालों ने ज़बरदस्ती ये दवाई खिलाई। कहने लगे कि होम्योपैथी में बहुत समय लग जाएगा, एलोपैथी से जल्दी ठीक हो जाएगी, इसलिए मुझे घर वाले ज़बरदस्ती घसीट कर वहाँ ले गए। अब तो मैं ये दवाई और ज़्यादा खाने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हूँ, पर डॉक्टर ने तो कहा है कि अभी 3 दिनों तक तो ये दवाई और खा लो, यानी 5 दिन खा चुकी है, 3 दिन और खा लो। अभी 5 दिन में उसको कुछ आराम नहीं आया है, पर वहाँ ना इसके ससुराल वाले उंगली उठा रहे हैं डॉक्टर के ऊपर, ना एलोपैथी पे उठा रहे हैं कि स्लो है या नहीं हो पा रहा। और जब ये नहीं हो पाएगी ठीक, तो उल्टा ये कहेंगे कि भाई इसकी बीमारी खराब है, ना कि एलोपैथी खराब है। तो उधर उंगली कभी उठती नहीं है, क्योंकि उनकी गुडविल इतनी बड़ी है, तो उनका हर डिफेक्ट छुप जाता है। तो अब और दवाई खाने के लिए मैं तैयार क्यों नहीं हो, तुम ये बताओ जरा। क्योंकि मुझे जरा सा भी फर्क नहीं पड़ रहा है, यानी ये फर्क चाहती है तुरंत, जल्दी। इसको कहते हैं लाइट डिजायर फॉर। और मुझे मालूम है कि मुझे एलोपैथी से फर्क पड़ेगा भी नहीं, ये इसका अपना विश्वास है मेरे ऊपर, क्योंकि बचपन से खाती आई है और जब भी क्लिनिक में आती है तो वहां से ठीक होके ही वापस घर जाती है। तो ये फास्टेस्ट पैथी हुई। और कितनी दवाई खाऊं जी, 5 दिन की पहले खा ली, 3 दिन की और कह रहा है, फर्क पड़ा नहीं है। तो अगर इससे फर्क पड़ना होता तो 2 दिन की दवाई से ही काफी फर्क पड़ जाता। 5 दिनों तो दवाई खा लो, और उल्टा घटने की बजाय उल्टा मेरी खांसी बढ़ती जा रही है। तो इस पूरे वार्तालाप में रोगी खांसती भी जा रही है लगातार, क्योंकि उसको खांसी बहुत ज्यादा है। तो अब तुम्हें परेशानी भी महसूस हो रही है और डर भी लग रहा है। हाँ, दोनों चीज हो रही है अंकल, खांसी तो बहुत बढ़ गई है अंकल। तो खांसी बहुत बढ़ गई है का मतलब डेल्यूजन एनलार्ज्ड, फियर इंजरी ऑफ बीइंग इंजर्ड। तो अब तुम्हें ससुराल वाले क्या तुम्हें मेरे पास इलाज के लिए आने देंगे? क्योंकि ऐसा तो नहीं ना कि तो चोरी छुपे एक बार ले जाओगी तो फिर परमानेंट ठीक हो जाओगे, ऐसे तो है नहीं, आना पड़ सकता है 1-2 बार, क्योंकि ये खांसी 1 दिन की दवाई से ठीक नहीं होगी। हाँ, आने देंगे। मेरी सास खुद कहा कि तू होम्योपैथी करवाना चाहती है तो होम्योपैथी ही करवा ले। मेरा भाई भी उनको समझा कर गया था कि इसको केवल होम्योपैथी से ही आराम आता है, यह काफ़ी वर्षों से होम्योपैथी की खाती रहती है, यानी मेरे से ट्रीटमेंट लेती रहती है। सारा परिवार लेता है, तो उनको मालूम है कि ये वहाँ से कितनी जल्दी चीज़ें ठीक होती हैं। तो मैं उसको बताता हूँ ये एलर्जी है अंकल, मुझे धूल से एलर्जी है। मेरे घर के सामने 3-4 मकान भी बन रहे हैं, इससे वहाँ धूल बहुत उड़ रही है आजकल। तो ये डेल्यूजन बीइंग इंजर्ड बाय सराउंडिंग्स। इस खांसी के अलावा भी तुम्हें कोई और समस्या है क्या? नहीं, बाकी तो हर चीज़ ठीक है, घर में भी कोई समस्या नहीं है, सब कुछ ठीक है। जैसे मैं अपने मायके में थी ठीक वैसे ही मैं अपने ससुराल में भी हूँ। तो जो भी ये सारे हाव भाव हुए, वार्तालाप हुआ, उसके आधार पे कुछ रूब्रिक है, मैं उनको पढ़ देता हूँ। पहला रूब्रिक लिया था मैंने अफेक्टेशन, क्योंकि ये डरी हुई है पर दिखा नहीं रही है। एंग्जाइटी फ्रॉम कफ, एंग्जाइटी डार्क इन, एंग्जाइटी स्ट्रेंजर्स इन द प्रेजेंस ऑफ, delusion injury being injured is, delusion persecuted he is persecuted, and religious affections, क्योंकि इसमें मेरे पर बहुत ज़्यादा फेथ है। delusion persecuted। तो मैंने इन रूब्रिकों के आधार पर रोगी को स्ट्रामोनियम 3x दवाई दी और खिला के इसको घर भेज दिया। तो उसके बाद मेरे पास ये 13 अप्रैल 2016 को वापस दवाई लेने आती है, मतलब कि पूरे 2 हफ्ते के बाद। अंकल अभी खांसी में तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है, क्योंकि कुछ खाते ही खांसी है तो आती है। इससे पहले इसको हमेशा खांसी आती रहती थी और खांसी के साथ सीने में भी दर्द महसूस होता था, जो इसे बता रही थी। उस सीने में दर्द की वजह से और खांसी में तेज आवाज़ की वजह से इसको लेके गए थे, पर अब ये बात बिल्कुल भूल चुकी है।
तो इसका मतलब वो पार्ट तो इसका ख़त्म हो गया है। मैं इससे पूछता हूँ फिर बाकी सारा दिन कैसे रहता है? बाकी सारा दिन तो ऐसे ही रहता है। खांसी तो कभी कभी आ ही जाती है, खांसी का कोई रूटीन नहीं है। मैं इससे पूछ रहा हूँ क्या पहले भी खांसी ऐसे ही आती थी? हाँ, खांसी तो पहले भी ऐसे ही आती थी। तो मैं पूछता हूँ फिर हमारी दवाई का तुम्हारे पर क्या असर हुआ है? अंकल, बदलाव यह आया है कि खांसी पहले जितनी तेज नहीं है, अब खांसी में पहले की तरह आवाज़ भी नहीं आती है। या तो इसलिए कि खांसी कम हो गई है, अब यहाँ ये कह रही है कम हो गई, जबकि आते इसने कहा है कि अभी खांसी में इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है। तो ये हमें इवेलुएट पूरी तरह से करना होता है कि हमारी दवाई ने कुछ किया या नहीं किया। मुझे पहले से आराम तो है, पर उतना आराम नहीं है जितना आना चाहिए। मैं अब इससे आगे बात बदलता हूँ। तो तुम्हारी कब्ज कैसी है, यानी कॉन्स्टिपेशन कैसा है? कब्ज भी वैसी है, उसमें भी कोई खास फर्क नहीं पड़ा है, और ना ही पैरों के पसीने में कोई फर्क पड़ा है। हाँ, खांसी में मामूली सा फर्क है, पर ज़्यादा फर्क नहीं है। तो कुछ ही असर हुआ बता रही है इसके हिसाब से। तो मैं इससे पूछता हूँ, क्योंकि हमारा इन फिजिकल से इतना लेना देना नहीं होता है, इम्प्रूवमेंट यहाँ से नहीं देखा जाता, इम्प्रूवमेंट आपको माइंड के लेवल पे देखा जाता है। वहाँ अगर ठीक चल रहा है तो ये पैथोलॉजी के हिसाब से जितना समय लगना चाहिए उतना ही समय लगेगा। तो इससे ये कन्फर्मेशन होना हमारे लिए ज़रूरी होता है कि जो ट्रीटमेंट हम दे रहे हैं, जो मेडिसिन पेशेंट को दे रहे हैं, वो करेक्ट है या करेक्ट नहीं है। एक श्योरिटी होनी चाहिए कि हमारा लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बिल्कुल ठीक चल रहा है। तो इसलिए वो माइंड से पता लगता है। तो मैं इससे पूछ रहा हूँ, दिमाग में बीमारी को लेकर जो तुम्हें चिंता आने लगी थी वो अब कैसी है? नहीं, चिंता वगैरह नहीं है, पर खांसी में अभी इतना फर्क नहीं है। यानी अब इसका फोकस डर वर सब निकल गया है, तंगी निकल गई है, पर बार बार ये कह रही खांसी में उतना फर्क नहीं है। खांसी में मामूली सा ही फर्क है, तो फिर मन शांत होने की तुम्हारी क्या वजह है? तो फिर तुम्हारा मन क्यों शांत हुआ? तो वो तो मुझे विश्वास है, मालूम ही है कि मैं वो आपके पास आ गई हूँ तो मैं ठीक हो ही जाऊंगी, इसलिए मेरी चिंता खत्म हो गई है। यानी शी इज इन नाउ सेफ हैंड, अब सुरक्षित हाथों में महसूस कर रही है। अब कोई खतरा सर पे नहीं लग रहा इसको मेरे पास आने के बाद, इसलिए ये कह रही है मेरी चिंता खत्म हो गई है। पर चिंता तो पहले दिन ही खत्म हो जानी चाहिए थी, जब फर्स्ट डे मेरे पास आई थी या मैं कंसोल कर रहा था, पर उससे तो नहीं खत्म हो रही थी ये। तो अभी इसकी खांसी रोगी की संतुष्टि के स्तर तक ठीक नहीं हुई है, यानी जितना इसको चाहिए था रिलीफ उतना नहीं मिला है इसको, और अभी भी थोड़ा ये परेशान तो महसूस हो रही है। इसलिए अब मैंने इसको स्ट्रामोनियम 30 दे दी है, क्योंकि पहले 3x थी, लो पोटेंसी थी, अब थोड़ा पोटेंसी मैंने बढ़ाई है ताकि वो मेंटल के साथ साथ फिजिकल पर भी असर करे। पर ऐसा हमेशा नहीं होगा कि आपने लो पोटेंसी दी उससे मेंटल सुधरे, फिजिकल नहीं सुधरे तो हायर से सुधर जाएंगे, ऐसा कोई नियम नहीं है। पर क्योंकि अभी भी इसके दिमाग में रिलीजियस अफेक्शंस यानी मेरे ऊपर फेथ, परेशानी, डेल्यूजन बीइंग इंजर्ड है, और सफरिंग से तंग हो रही है, ये परेशान हो रही है, तो इसलिए इसकी पोटेंसी बढ़ाई गई है। यानी वो सिम्टम इसके थोड़ा माइल्ड हुए हैं पर ख़त्म नहीं हुए हैं, बिल्कुल मस्ती नहीं आई है इसको। तो दवाई के बाद वो लापरवाही और मस्ती आना जरूरी है। फिर ये 27/4/2016 यानी 2 हफ्ते के बाद फिर फ़ोन करके मुझको बताती है कि उसकी खांसी पूरी तरह से ठीक हो गई है, परंतु तलवों यानी सोल्स में पसीने में कोई फर्क नहीं आया है, इससे बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही है। यानी पैरों में पसीना आता है इसको, तो उस समय इतना हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं था ये, और ना ही इतनी जल्दी ये चीज़ें जाती हैं, पर सही प्रिस्क्रिप्शन के बाद ये सब भी ठीक हो जाएंगी। तो पैरों के तलवे का पसीना तो बहुत तुम्हारा पुराना रोग है, इसलिए ये तो धीरे धीरे जाएगा। मंगल, मेरे घुटने में जो दर्द था उसके लिए मैंने फिजियोथेरेपी करवाई थी, उससे वो पुरानी जगह ठीक होकर नई जगह आ गया है। तो मैं पूछ रहा हूँ ये तो कोई तुम्हारा चोट वगैरह से तो ऐसा नहीं लगी कि जिससे घुटने या कोई घुटने की कोई बीमारी है? चोट लगने के कारण इतना ज़्यादा दर्द नहीं होता है, और चोट लग के होता तो वो दर्द तो धीरे धीरे ठीक हो ही जाता, इसलिए इसका इलाज चलता रहेगा, तो ये भी धीरे धीरे तुम्हारा ठीक हो जाएगा। तो फिर ये 10/5/2016 को मेरे पास आती है। अभी मेरी खांसी पूरी तरह ठीक है, पसीना भी काफ़ी ठीक है,
उसके बाद ये 15 जून को आती है। मेरे पैर दर्द भी, अभी दवाई वो चल रही है, मेरे पैर दर्द भी, मतलब जो घुटना था इसका, नी पेन था, वो भी ठीक है काफ़ी, खांसी भी ठीक है, पसीना भी ठीक है, पर मेरी कमर में दर्द है, उसमें कुछ फ़र्क नहीं आया है। अब आप अगर देखें तो सबसे पहले ये सिर्फ खांसी के लिए आई थी। इतनी सारी बातें ना इसने मुझे उस वक्त बताई थी कि धीरे धीरे करके ये पता नहीं अपने आप ही बिना बताए रोग जितने भी थे सारे के सारे, हमें जानकारी भी नहीं थी कि इसको ये सब रोग हैं, उसके बावजूद भी उस मेडिसिन से ठीक हो रहे हैं। तो इसका मतलब है कि हमने बीमारी के लिए तो दवाई दे नहीं रहे, तो इसका जो सिस्टम है, सूक्ष्म शरीर है, वाइटल फोर्स है, जिसमें डीरेजमेंट हुआ था, हमारी मेडिसिन ने उसको रीस्टोर किया है। तो उस वाइटल फोर्स ने इसके और सारे फिजिकल अंगों को, जो भी सिस्टम्स ऐसा होना चाहिए, उसको रेगुलेट कर लिया है। इसलिए जो जो बीमारी क्योरेबल है वो धीरे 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 क्योर होती चली जा रही है नेचुरल लॉ के हिसाब से। यानी जिस इंजरी को इंजरी कहें या डिजीज़ कहें या डिफॉर्मिटी कहें या मतलब डिरेंजमेंट कहें या खराबी कहें, तो जो सिस्टम में खराबी आ गई थी फिजिकल लेवल पे और फिजियोलॉजिकल लेवल पे भी और एनाटॉमिकल लेवल पे भी, तो वो धीरे धीरे करके रिकवर हो रही है इसके वाइटल फोर्स की पावर के द्वारा। यानी बॉडी सेल्फ हीलिंग कर रही है अभी, और यही हेल्थ होती है जहां बॉडी सेल्फ हीलिंग करना शुरू कर दे। तो इन सब बीमारियों के बारे में ये कुछ भी नहीं बताती है, परंतु जब एक परेशानी हट जाती है तब ये दूसरी बीमारी की शिकायत करने लगती है। तो ये हमेशा होता है, जब बड़ी समस्या हटती है तो उसके बाद जो दूसरी कोई समस्या वो हमें बड़ी लगने लगती है। ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, क्योंकि हमारा जो अटेंशन है वो किसी लिमिटेड जगह होता है, सारी जगह रह नहीं सकता। 10 आपकी ज़िंदगी में परेशानियां हैं तो आपको चिंता ज़्यादा उसी चीज़ की लगेगी जो आपको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट लग रही है, तंग कर रही है, तो उधर ही ध्यान रहेगा, बाकियों के बारे में आप भूले रहोगे। और जैसे ही वो ठीक होगी तो आपका ध्यान फिर दूसरी ऐसी परेशानी पे चला जाएगा, समस्या पे, जो आपको अब ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगने लगी है, तो अब वो बड़ी बेसाल लगेगी, तो चाहोगे वो ठीक हो जाए। तो ऐसे ही इस लड़की के साथ हो रहा है। तो मैं इससे पूछता हूँ कि तुम्हारी जो चिंताएं विंताएं होती थी वो सब कैसी हैं? नहीं, वो चिंता वगैरह तो नहीं है, पर अब मुझे इस गर्दन के दर्द की चिंता आने लगी है कि मुझे ऐसे लग रहा है कि मुझको सर्वाइकल की बीमारी होने वाली है। अब रोगी इस प्रकार मुस्कुरा रही है जैसे तो उसके इस डर के कारण मैं यह ना महसूस समझ लूं कि ये इतनी ज़्यादा डरपोक लड़की है। इसलिए इस हंसी मुस्कुराहट के पीछे अपने डर को, दूसरों पर पड़ने वाला जो नकारात्मक प्रभाव है, उसको ये कम कर रही है। तो वरना दर्द की बात कोई मुस्कुरा के थोड़ी की जाती है। मुझे कुछ सर्वाइकल तो नहीं हो गया, ये मुस्कुरा के बता रही है, इसका मतलब सर्वाइकल से डरी हुई है। तो डरा हुआ एक्सप्रेशन होना चाहिए चेहरे पे, पर वो तो मुस्कुराहट का एक्सप्रेशन है, तो उस डर को मुस्कुराहट में छुपा रही है। तो इसको कहते हैं अफेक्टेशन। जो नहीं है वो दिखा रही है ताकि आप उसको अच्छा समझें। तो मैं इससे कहता हूँ कि अगर सर्वाइकल हो जाएगा तो उसमें तुम्हें क्या परेशानी हो जाएगी, तुम आखिर सर्वाइकल से इतना ज़्यादा क्यों डरी हुई हो? तो यानी सर्वाइकल तो एक वर्ड है उस रोगी के लिए, उससे कुछ होगा, जो इम्प्रेशन इसके दिमाग में है वो जानना जरूरी है, क्योंकि सर्वाइकल के बारे में इसकी अपनी क्या सोच है, उस सोच के कारण ये रिएक्शन है। तो वो सोच जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है, तो सही प्रिस्क्रिप्शन दे पाएंगे। नहीं अंकल, मुझे नहीं चाहिए सर्वाइकल, नहीं चाहिए तो किसी को भी नहीं होता है। कोई मरीज थोड़ी कहता है मुझको सर्वाइकल आ जाए, उससे तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है। अब समझ आया सर्वाइकल से क्यों डरी हो? क्योंकि उसमें दर्द बहुत ज़्यादा है। ये लोगों को किसी को देखा होगा इसने। मुझे जब ये दर्द होता है तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता है, ना ही मुझको नींद आती है और ना ही मैं कुछ और कर पाती हूँ। कल तो मैं सो भी नहीं पाई हूँ। अब तो मुझे डर लग रहा है कि या तो मुझे सर्वाइकल की बीमारी भी शुरू हो गई। वहाँ मुस्कुरा रही थी, अब यहाँ डर बता रही है, तो वो तो झलक तो जाता ही है कहीं ना कहीं। अब मुझे डर लगने लगा है कि आगे जाकर बीमारी बढ़ जाएगी तो उससे तो मुझे काफ़ी दर्द होगा। अब तो बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, बस और कुछ नहीं, इतना ही है। तो इसका रूब्रिक है फियर इमेजिनरी थिंग्स ऑफ एंड फियर सफरिंग्स ऑफ। तो अभी तो चल रही है इसकी दवाई,
अभी हमने कुछ किया नहीं है इसके साथ। तो फिर ये 23 जून 2016 को फिर आती है मेरे पास। अंकल मेरी खांसी अब ठीक है, गले में खराश सी हो गई है, उसके कारण थोड़ा खांसी आ जाती है। मैं पूछता हूँ तुम्हारा वो सर्वाइकल का दर्द कैसा है? अंकल सर्वाइकल दर्द तो काफ़ी है। आपको यकीन नहीं होगा कि कल मैंने अपनी नौकरानी से गर्दन की मालिश भी करवाई है, काफ़ी ज़ोर से मालिश करवाई थी तो उसका हल्का सा फर्क आया है, पर गर्दन में दर्द तो अभी काफ़ी है। तो रोगी अभी भी उसके चेहरे से लग रहा है कि जैसे ये घबराई हुई है। तुम्हें तो इसको लेकर दिमाग में कोई टेंशन थी? नहीं टेंशन अब नहीं है, पर दर्द तो काफ़ी है। मतलब क्या है, उसकी फिजिकल लेवल पे ठीक नहीं हुई है, मेंटल लेवल पे ठीक हुई है, और ये हमारी उसी दवाई से ठीक होती चली जा रही है। हमने अभी इसका कुछ किया तो है नहीं, कोई बदलाव नहीं किया इसकी दवाई में। तो इसका मतलब है कि जो नेचुरल रिकवरी वाइटल फोर्स की हुई है वो धीरे धीरे करके इसके शरीर के एक एक अंग को ऑन प्रायोरिटी बेसिस कि किसका नंबर कब आएगा वो नेचर डिसाइड करती है, हम नहीं डिसाइड कर सकते इस काम को। तो किसका नंबर कब आएगा तो उस हिसाब से नेचर इसको क्योर कर रही है। एक क्योर का प्रोसेस ऑन है तो उसकी स्पीड हम नहीं बढ़ा सकते। नेचर के अगेंस्ट होम्योपैथी नहीं जा सकती। तो रोगी कहती नहीं अब टेंशन तो नहीं है, पर दर्द तो काफ़ी है, पर दर्द से मैं परेशान काफ़ी हूँ, अभी भी काम करने का मन नहीं करता, बहुत ज़्यादा आलसी हो गई हूँ। कमर दर्द मतलब सर्वाइकल की वजह से ही एक इच्छा होती है कि मैं सीधी लेटी रहूं। ऐसे लेटने की मुझको आदत नहीं है, उससे मुझे आराम, ऐसा लेटने की मुझे आदत है, उससे मुझको आराम भी मिलता है। तो अच्छा, तो फिर मैं कहता हूँ अगर तुम लेटी रहती हो तो फिर तुम्हारा काम कौन करता है जो घर का काम होता है? तो घर में ये अकेली बहू है, घर की देखभाल इसी को करनी होती है। इसकी सास तो घर से बाहर अपनी सहेलियों के साथ घूमती रहती है, वो तो एक बड़ी रोमांटिक सी मॉडर्न सी महिला है। रोगी काम तो मुझे ही करना पड़ता है, इसके कारण मुझे गुस्सा आने लग गया है, चिड़चिड़ी हो गई हूँ, मुझे अपनी सास और पति दोनों पर बहुत गुस्सा आने लगा है। इरिटेबिलिटी एग्जर्शन फ्रॉम, मुझे बिल्कुल सीधी बात पर भी अब तो गुस्सा आता है। जब मेरा भूत ठीक होता है तो मैं सोचती हूँ कि ये लोग तो पहले भी ऐसे ही थे, यानी जब ये दर्द नहीं था तो वो तो उनका जो ससुराल वालों का रवैया है वो तो जैसा पहले था अब भी वैसा ही है, वो थोड़ी बदले हैं। तो इसको लगता है मैं बदली हूँ यानी बीमारी के कारण, तो मुझको नहीं बदलना चाहिए। वो तो पहले भी ऐसे ही थे, पर मुझको पहले तो गुस्सा नहीं आता था, फिर अब मुझे गुस्सा क्यों आने लगा है? तो इसका कोई कारण मुझे समझ नहीं आता। पर यह बात तो सही है कि अंकल आजकल मैं बहुत चिड़चिड़ी हो गई, इरिटेटेड हो गई हूँ, बिल्कुल ऐसे हताश हो गई हूँ, डिस्करेज एंड डेस्पेयर हो चुकी हूँ। मुझको अंकल जबरदस्त गुस्सा आने लगा, हर बार ही गुस्से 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 की बात करे जा रही है। हर वक्त यही लगता है कि बस मैं हर समय किसी न किसी से झगड़ा ही करती रहूं। गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन, हताशा तो मेरे अंदर जैसे भरी पड़ी है अब। अंकल मेरे घुटने का दर्द भी आज फिर शुरू हो गया। अरे भाई तुम घुटने पर इतना ज्यादा जोर मत डाला करो, घुटने के अंदर कुछ ना कुछ टूट फूट गया है। रोगी एकदम ये मेरी बात सुन के टूट फूट गया तो एकदम घबरा जाती है। टूट फूट गया है? मैं तो इस पर बहुत कम दबाव डालती हूँ, पर कल जब मैं बैठकर उठी तो काफी दर्द हुआ, पता नहीं क्या हुआ। अंकल क्या अब ये ठीक नहीं होगी, यानी घुटना क्या उसका वापस ठीक नहीं होगा? अगर इस पर तुम ज्यादा दबाव नहीं डालोगी तो धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। अंकल बहुत ज्यादा आ रहा है आजकल, गुस्से से तो मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। पहले परेशान थी अपने दर्दों से, चिड़चिड़ाहट से, दर्दों से और खांसी से, अब परेशान है गुस्से से। दवाई वही चल रही है, तो ये जैसे जैसे हालात बदल रहे हैं वैसे वैसे इसकी रिएक्शन बदल रही है। ये सबके साथ होता है। तो अब इस रोगी का बिल्कुल स्वभाव बदला हुआ है। अब ये खांसी वांसी की बातें नहीं कर रही है, अब ये गुस्से की बात कर रही है। बीच बीच में गुस्से के साथ शरीर की बीमारियों की बात कर रही है। तो इसके जो वार्तालाप हुआ फिर उसके रूब्रिक हमने बदले हैं। इरिटेबिलिटी एक्सर्शन फ्रॉम, डेल्यूजन पुअर ही इज, एलिमेंट्स फ्रॉम एम्ब्रेसमेंट, इंट्रोस्पेक्शन, डेस्पेयर, एग्जिस्टेंस अबाउट मिजरेबल। तो इन रूब्रिकों और रोगी के जो संपूर्ण व्यक्तित्व को ध्यान में रखकर अभी हमने इसको सीपिया दी है।
पहले स्ट्रामोनियम पे चल रही थी काफ़ी दिनों से, तो अब इसकी दवाई बदली गई है क्योंकि इसका सारा मूड, पर्सनैलिटी चेंज हो गई है। तो ये 29 जून 2016 को बताती है। बिल्कुल बहुत ही चीयरफुल नज़र आ रही है, बहुत प्रसन्न प्रतीत हो रही है। अंकल इस हफ्ते तो मेरा कमर दर्द भी ठीक हो गया, गुस्सा वगैरह सब ठीक है। मुझे पहले जो टेंशन होने लगी थी कि मेरी गर्दन में दर्द है, गुस्सा आने लगा, वो सब ठीक हो गया। मतलब कि अब मेरा कहीं पर भी ध्यान नहीं गया है। पर इस बार मुझे एक चीज़ की और दवाई लेनी है। मुझे मेंसेस के समय नीचे से पेट में काफ़ी दर्द होता है। आपको याद है ना, मैं शादी से पहले, बहुत साल पहले मैंने इसका इलाज करवाया था आपसे। मैं इतने सालों से ठीक चल रही थी, पर अब 2 महीने से ये दर्द फिर शुरू हो गया है। जब भी इसकी एक बीमारी ठीक होती है तब इसका ध्यान किसी अन्य बीमारी की तरफ जाने लगता है। तो ये धीरे धीरे रिकवरी हो रही है, तो ये ऐसा हो रहा है। जैसे कहा जाता है, व्यक्ति को किसी न किसी बात पर दुखी होना ही होता है, और यह सीपिया का स्वभाव है, दुखी रहना। मेरे दर्द के कारण मुझे बहुत बुरा हाल हो जाता है। मैं गोली खाती हूँ तो ही मैं कुछ ठीक हो पाती हूँ। गोली के बिना तो रात काटना भी मुश्किल हो जाता है। मैं पूरे दिन तो दर्द सह लेती हूँ, पर रात को गोली खाती हूँ कि रात तो आराम से कट जाए। यानी मेंसेस के समय की बात है। तो अभी हमने इसको सीपिया की 1M यानी पोटेंसी बढ़ा दी है, सीपिया 1M इसको दी है। हालांकि यह रोगी की काफ़ी सारी परेशानियां ठीक हो गई हैं, परंतु फिर भी यह नई नई परेशानियों के बारे में बात करने लगती है। जबकि अगर औषधि पूरी तरह से ठीक है पोटेंसी और लक्षणों के आधार पर, तो रोगी अपनी बीमारी के साथ भी सहजता से रह पाता है। और अगर बीमारियों में आराम आने के बावजूद भी रोगी को इलाज से संतुष्टि नहीं हो रही है, अथवा उसको लग रहा है कि औषधि पूरी तरह से ठीक से काम नहीं कर रही है, तो या तो यह औषधि गलत है, अथवा उस रोगी के लिए आवश्यक सही पोटेंसी में हमने औषधि उसको दी नहीं गई है अभी तक। इसी सिद्धांत को ध्यान में रखते हुए रोगी के लिए औषधि की पोटेंसी बढ़ाई गई है। यानी जो 30 थी पहले सीपिया, अब उसको 1M कर दिया गया। तो 22 अगस्त 2016, अभी तो अंकल मुझको कोई परेशानी नहीं हो रही है, तो क्या मुझे आगे और इलाज कराने की आवश्यकता है? यानी अब सीपिया 1M पे जाके पूरी तरह से सेटल हो गई है। ये नेचुरल रिकवरी है। तो जब तुम्हें दवाई की जरूरत आने लगे तो आ जाना। तो दवाई बंद कर दी गई है इसकी। तो कुछ रूब्रिक हैं हमने जो बनाए थे, उनको समझ लेते हैं। इरिटेबिलिटी एक्सर्शन फ्रॉम, ये इसका मतलब होता है कि अपने आप को जब थक जाती है, मेहनत करती है, थक जाती है, तब इसको चिड़चिड़ाहट आती है। अपने आप को जरूरत से ज़्यादा थका लेने पर चिड़चिड़ापन हो जाना। अपनी क्षमता से अधिक काम करता है तो उसी को एक्सर्शन कहते हैं। तो इस रोगी का मन बिस्तर में आराम से लेटे रहने को करता है, क्योंकि कमर दर्द वगैरह सब चीज़ें हो रही हैं इसको, और ये कहती है मुझको आदत है कमर के बल लेट के आराम करने की। परंतु घर की अकेली बहू होने के कारण इसी को घर का काम करना पड़ता है, और इसी कारण फिर ये थक जाती है। अर्थात इससे फिर काम होता नहीं है, पर करना पड़ता है। तो यानी अंडरटेक थिंग्स अपोज टू हर इंटेंशन। तो इसी अनिच्छा और शक्तिहीनता, यानी जो शरीर में ताकत नहीं है इसके के कारण काम करने से थक जाती है, क्योंकि काम मन मारकर करना पड़ रहा है अब इसको। इसीलिए ये अपने काम में अब रुचि नहीं ले रही, उतना एंजॉय नहीं कर रही अपने घर के काम को, जिसके कारण इसको चिड़चिड़ाहट आती है कि जब काम अपनी इच्छानुसार किया जाता है तो भी व्यक्ति थकने के पश्चात भी उतना चिड़चिड़ाता नहीं है। चिड़चिड़ाहट की वजह क्या है? क्योंकि सास तो घूमने चले जाती है, पति अपने काम पे चले जाता है, उसको कोई परवाह नहीं। मतलब वो उनका नेचुरल रूटीन वर्क है, पहले भी था अब भी है। तो पहले इसकी जब तक इसकी मानसिकता ठीक थी तब तक ये चिड़चिड़ाती नहीं थी, करती रहती थी काम, तो सब कुछ पहले जैसा ही है। सिर्फ बदला क्या है? इसकी अपनी स्वभाव बदला है, तो वो बीमारी है। डेल्यूजन पुअर ही इज, अर्थात उसमें किसी चीज की कमी का एहसास हो रहा है उसको। तो इस रोगी को अपने शरीर में शक्ति, ताकत कम लग रही है, जिसके कारण यह ठीक प्रकार से काम नहीं कर पा रही है। इंट्रोस्पेक्शन, इसको कहते हैं आत्म अवलोकन करना, यानी अपने अंदर झांकना कि मेरे अंदर कहाँ क्या खराबी है।
तो अपने अंदर झांकना अर्थात अपने द्वारा की गई हरकतों का विश्लेषण करना कि वह स्वयं ऐसा क्यों कर बैठता है या ऐसा क्यों कर रहा है, उसकी ऐसी कौन सी मानसिकता है जो उससे ऐसा काम करवा रही है, कहीं उसने ऐसा कोई करके गलती तो नहीं की है। यानी अपने ऊपर ही प्रश्न चिन्ह लगाता रहता है वो, उसको अपने को सुधारने के लिए। तो इस रोगी की अब ऐसी प्रवृत्ति बन गई है कि ये अनिच्छा से गुस्सा कर रही है, चिड़चिड़ा रही है, इसलिए इसको स्वयं को ऐसा व्यवहार अच्छा नहीं लग रहा है, इसीलिए अपने स्वभाव में आए हुए इस बदलाव का वो कारण ढूंढने में लगी है। तो आत्म अवलोकन व्यक्ति तभी करता है जब वह स्वयं को सही रास्ते पर रखना चाहता है। तो ये एक मैच्योर व्यक्ति की निशानी है, क्योंकि जैसे बार बार कह रही थी, अरे पति वती तो पहले भी वैसे ही थे, सास पहले भी बाहर ही घूमने जाती थी, घर का काम तो पहले भी वो नहीं करती थी, ये सारे काम तो मैं ही करती थी, तो उनका तो कोई कसूर नहीं है, इसका मतलब है तो मेरे अंदर ही खराबी आई है। तो ये इसको अपने ऊपर टारगेटेड है सारा इसका अटेंशन, अब बाहर नहीं है। डेस्पेयर अबाउट हर मिजरेबल एग्जिस्टेंस, मतलब आज जिस दुखी कष्टकारी परिस्थितियों में वह रह रही है उनके कारण उसका मन निराशा से अब भर गया है कि वह कभी भी इन सब खराब दुखदायी परिस्थितियों से छुटकारा नहीं पा पाएगी, अर्थात उसका जीवन हमेशा ही दुखदायी बना रहेगा, ऐसे उसको लगता है। तो यह रोगी भी नई नई बीमारियों से परेशान हो रही है, उनके साथ ही अब इसको कमजोरी भी लगने लगी है तथा गुस्सा भी आने लगा है, जिसके कारण यह पहले से भी अधिक दुखी महसूस कर रही है। निरंतर बढ़ते हुए दुखों के कारण अब ये निराश है। अब इसमें अगर हम देखेंगे कि आप कहोगे भाई ये तो 30 मार्च 2016 से 22 अगस्त 2016 तक लगभग 5 महीने हमारा इसके साथ ट्रीटमेंट चला है। तो आप कहेंगे भाई होम्योपैथी तो स्लो ही है, ये दुनिया का फास्टेस्ट ट्रीटमेंट है, क्योंकि जो जो इसके शरीर में रिकवरी हुई है वो दुनिया की किसी भी पैथी से संभव नहीं थी। न सर्वाइकल सही होने वाला था, न नी पेन सही होने वाला था, न पसीना पैरों का सही होने वाला था। तो ये जैसे जैसे इसकी रिकवरी होती गई वैसे वैसे हम इसका मेडिसिन्स का पोटेंसी बढ़ाना या उसमें बदलाव करना करते गए। तो ये एक जर्नी है फ्रॉम डिजीज स्टेट टू हेल्दी स्टेट। और ये जो डिजीज है आजकल हम देखते हैं, हम समझते हैं भाई ये अभी इसी 10 दिन से शुरू हुई है, 2 महीने से शुरू हुई है या 2 साल से शुरू हुई है, ऐसा है नहीं। इस समय से तो हमको महसूस होने लगी है। इनकी शुरुआत तो बहुत पहले हो चुकी होती है, कई कई साल। जिस दिन आपको महसूस होती है बीमारी की, उससे तो कम से कम 10 साल पहले बीमारी शुरू ही होती है, यानी वाइटल फोर्स के लेवल पे। ये तो फिजिकल लेवल पे आपके आने के बाद आपको लगता है पता। और अगर मैं आपको और भी ज़्यादा डेप्थ में ले जाऊं, थोड़ा सा कभी कभी कोशिश करता हूं मैं, क्योंकि ये वीडियो सभी किस्म के डॉक्टर्स देखते हैं, जनरल पब्लिक देखती है, इसलिए मैं उन टॉपिक्स को छूता नहीं हूं। तो ये जीवन में इंसान केवल एक बार बीमार होता है, उसके बाद केवल बीमारियां बढ़ती हैं, क्योंकि दुनिया की कोई भी पैथी उनको रिकवर कराती नहीं है। और वही मैनेजमेंट चलता रहता है पूरे जीवन भर बीमारी का। और फिर जिस स्टेज पे व्यक्ति की मृत्यु होती है और जब उसका अगला जन्म आता है तो ये बीमारियां उसमें उसके साथ जाती हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि बहुत सारे छोटे बच्चे भी काफ़ी परेशान होते हैं। और ये मानव जन्म भी हमारा ऐसा नहीं कि पहले वाला है, पता नहीं कितने ही जन्म हमने मानव रूप में लिए हैं, तो ये हम सबको मालूम ही है। तो वो सब जन्मों में जब से शुरुआत हुई थी वो सबका रिकॉर्ड हमारी बॉडी में, कुंडलिनी में और 7 चक्रों में, 3 नाड़ियों में मौजूद होता है। जब से सृष्टि बनी है, जब से आज तक का सारा रिकॉर्ड हमारे इन सिस्टम के अंदर हर इंसान में मौजूद है। तो उसके हिसाब से बीमारियां चलती हैं। इसलिए ये कहना कि 2 साल लगे, 4 साल लगे, 6 साल लगे, वो ठीक नहीं है। तो हमारा ये होम्योपैथी अनलाइटेंड
इंसान को उस बैक से शुरू करके वहाँ तक रिकवरी कराने की बात करता है। और धीरे धीरे, इसलिए जितने दिन हमारे ट्रीटमेंट में पेशेंट रहता है मेरे कांटेक्ट में, जब जब उसको दवाई की ज़रूरत पड़ती है तब तक मैं उसको देता हूँ, तो वो धीरे धीरे हेल्दी और हेल्दी और हेल्दी और हेल्दी होता चला जाता है और अगले जन्म में इससे भी ज़्यादा हेल्दी पैदा होता है वो। अब ये कोई ऐसा तो सबूत है नहीं हमारे पास साइंटिफिकली कि भाई लो देखो ये लैब टेस्ट है और आप इसमें देख लो ऐसा हो गया है, तो पर ये पूरी थ्योरी समझनी होती है इसकी। तो उस जब पूरी थ्योरी की स्पिरिचुअल साइंस को जब आप समझेंगे, अध्यात्म को, तब मेरी बातें समझ आ पाएंगी। क्योंकि आमतौर पे तो मनुष्य उस लेवल पे होते नहीं है, इसलिए उनको ये बातें मेरी शायद समझ आएंगी ही नहीं। पर फिर मैं कहीं ना कहीं तो इशारा करूँगा, कम से कम उनमें एक जिज्ञासा तो पैदा हो इस चीज़ों को जानने की। और जब जानने की जिज्ञासा होगी तो कहीं ना कहीं वो खोज के सही रास्ते पे चल पड़ेंगे। तो ये मेरी इच्छा है कि आप सब उस रास्ते पे चलें, क्योंकि यही सत्य का रास्ता है, यही मोक्ष का रास्ता है, कुंडलिनी जागृति। अभी इसमें हमने बहुत सारे और भी रूब्रिक लिए थे जिनके बारे में मैंने आपको एक्सप्लेन नहीं किया था बीच बीच में, मैं उनको अब बता देता हूँ। एक रूब्रिक लिया था मैंने एस्टोनिस्ट, क्योंकि ये एकदम जब खांसी के लिए आई थी तो एकदम चिंतित हो गई थी, अरे पहले तो मुझको ऐसी थी नहीं, अब कैसे हो गई। फिर इसको लग रहा था कि पता नहीं कैसी खांसी है, क्या है, तो इसलिए एंग्जाइटी डार्किन ली थी। और दूसरा था एंग्जाइटी प्रेजेंस ऑफ स्ट्रेंजर्स, तो इसका मतलब था कि भाई जो खांसी है ऐसी उसको कभी हुई नहीं, तो इसलिए वो स्ट्रेंजर होता है जिसके बारे में हम ज़्यादा जानकारी रखते नहीं है। बिल्कुल जो मैं अभी अभी मिला है, जब 2-4 बार मिल लेते हैं तो फिर वो स्ट्रेंजर नहीं रहता, फिर फेमिलियर हो जाता है। तो वही खांसी अगर 4 बार हो जाएगी तो फिर आपको समझ आ जाएगी अरे ऐसी खांसी मुझे पहले भी हुई थी, तो फिर आपके लिए वो खांसी स्ट्रेंजर नहीं रही। तो जो अब पहली बार आ रही है उसको स्ट्रेंज लग रही है कि पता नहीं कैसी खांसी है, क्या करेगी क्या नहीं करेगी, क्यों नहीं सही हो रही, तो उसको स्ट्रेंजर लिया था हमने। तो इस तरह से हर रूब्रिक को तो मैं आधा घंटे नहीं एक्सप्लेन करूंगा, नहीं तो वीडियो ही 4 घंटे का हो जाएगा। तो पर समय समय पे इनको करते रहते हैं ताकि आपको वो जानकारी मिले, कभी कहीं शॉर्ट में तो कभी लॉन्ग में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।